आज के दिन की शुरुआत होती है कुछ इस तरह। मैं अपनी दीदी को लेने चले जाता हूँ उनके ससुराल, और मेरे फोन की बैटरी डेड होने के कारण मैं बीच की क्लिप नहीं बना पाया। और फिर हम शाम को आ जाते दीदी दोनों खाटू श्याम मंदिर खुजने, और फिर हम अंदर चले जाते हैं अपने खाटू श्याम बाबा के दर्शन करने के लिए। और यहाँ तो बिल्कुल ही अच्छा लग रहा था, बिल्कुल शांत वातावरण था और अपने बाबा के दर्शन करके बहुत ही अच्छा लग रहा था। और यहाँ दर्शन करके हम ले लेते हैं यहाँ से प्रसाद, और प्रसाद लेके हम ले लेते हैं यहाँ की परिक्रमा पूरी कर हम चले जाते हैं यहाँ से अपने घर की ओर। और रास्ते में हम लेने लग जाते हैं अपनी बाइक में पेट्रोल। और हमने यहाँ देखा तो यहाँ तो बहुत ही भीड़ लग रही थी, और हमको ब्यावरा पहुंचते पहुंचते बहुत ही नाइट हो चुकी थी। और हम जैसे ही ब्यावरा पहुंचे हमने देखा कि रॉयल एनफील्ड का शोरूम तो बहुत ही खतरनाक तरीके से डेकोरेट कर रखा था। और फिर हम पहुंच जाते हैं ब्यावरा, और यहाँ पे देखा था ये रेलवे लाइन का ब्रिज तो जो कि कम्प्लीट हो चुका था। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में कल के लिए। जय श्री श्याम।